नमस्ते, वाव क्रिएशन चैनल में आप सबका स्वागत है। जी हाँ, आज मैंने एक नया वीडियो अभी अपलोड किया है कि जैसे खांसी के लिए आप कौन सा उपाय कर सकते हैं। लेकिन आज मैं आपको ये भी बताने वाली हूँ कि खांसी अगर हो जाए तो आपको कौन कौन सी चीजें हैं जो जरूर करनी चाहिए और ऐसी कौन सी चीजें हैं जिनका आपको परहेज करना चाहिए। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। लेकिन अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और नए दर्शक सब्सक्राइब करें। किसी व्यक्ति को खांसी हो जाए तो इस बात का जरूर ध्यान रखें कि उसे तला गला बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। अगर खांसी है तो उसको ठंडी चीजों से परहेज करना चाहिए, यानी कि उनको कोल्ड ड्रिंक नहीं पीना है, आइसक्रीम, कोई सी भी ठंडी वस्तु नहीं खाना। आपको खांसी हो गई है तो आपको ये बात ध्यान रखनी है कि कुछ टाइम तक आपको घी भी बिल्कुल नहीं खाना है। या तो आप बिना चुपड़ी रोटी खा सकते हैं, राइस कम खाना चाहिए। ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जिसको की वजह से खांसी बढ़ सकती है, जैसे कि दही हो गया, छाछ हो गया, या फिर आपके दूध भी ज्यादा पीना उस टाइम पे अच्छा नहीं होता है क्योंकि कफ ज्यादा जम जाता है। केले का सेवन भी कम करना चाहिए। तो ऐसे बहुत सारे फ्रूट भी होते हैं जो नहीं खाने चाहिए। बाहर का बिल्कुल नहीं खाना है, जंक फूड अवॉइड करना, यानी कि वो बिल्कुल नहीं खाना है। घर पर अगर आप चाहते हैं कि मिर्च मसाला, तला गला या कुछ भी आपने इस तरह से घर पर फ्राई करके खाया है तो वो भी बिल्कुल बंद करना होगा। जब तक खांसी है तब तक आपको इन सब चीजों को दूर रखना होगा अपने आप। खांसी हो जाती है तो आपको सबसे पहले तो अपने आप को ठीक करना है, इसीलिए आपको गर्म पानी, चाहे भाए या ना भाए, आपको हमेशा गर्म पानी का ही सेवन करना है। चाहे कोई सा भी मौसम में अगर आपको खांसी होती है तो आपको हमेशा गर्म पानी का ही सेवन करना है। जैसे कि सर्दी है तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन गर्मी होती है तो बहुत सारे लोगों को गर्म पानी नहीं पाता, लेकिन उसे थोड़ा ठंडा करके पी लीजिए। लेकिन गर्म पानी का सेवन सबसे अच्छा होता है। तो अगर आपको खांसी हुई है तो आपको गर्म पानी पी। पनीर, दही, मिर्च मसाला ये नहीं खाना है, जबकि आपको सिंपल दाल रोटी खानी है, दलिया खाना है, खिचड़ी खानी है, इस तरह की सब्जियां खानी है जिसकी वजह से आपको खांसी में आराम। खांसी के अंदर मुनक्का दाग लेनी चाहिए, हल्दी वाला दूध लेना चाहिए। हल्दी को आप पानी में बॉईल करके वो पानी आप पी सकते हैं। मतलब खांसी के लिए आपको बहुत सारी चीजें ऐसी होती है जो कि नहीं खानी है और खानी होती है। अगर आप सब चीजों का परहेज रखते हैं, सब चीजों का सही ढंग से सेवन करते हैं तो खांसी को आप काफी हद तक ठीक कर सकते हैं घर पर ही। आपको कफ सिरप के पीछे नहीं पड़ना चाहिए कि कफ सिरप लेऊंगा तभी ठीक होऊंगा। डॉक्टर्स के पास अगर आप जाते हैं खांसी के लिए तो वो सिर्फ कफ सिरप देंगे और वो बहुत ही ज्यादा नुकसानदायक होती है। सेवन कर सकते हैं, काली मिर्च को आप उसमें दूध में मिक्स करके उसका दूध पी सकते हैं। अदरक, शहद ले सकते हैं, या फिर अदरक होती है उसका टुकड़ा आप थोड़ा सा नमक में मिक्स करके वो अपने मुंह में रख सकते हैं, जिसकी वजह से आपको खांसी में आराम मिलेगा। तो ये छोटे छोटे से उपाय आपको करते रहना चाहिए। अगर आपको बहुत ज्यादा खांसी है या फिर तुरंत थोड़ी सी खांसी हुई है तो आपको ये सारे उपाय जरूर अपनाने चाहिए। इसमें आप जो पान होता है जो कि आप मतलब जैसे बहुत सारे मसाला बना करके फिर पान को खाते हैं, उसमें सुपारी वगैरह सब डाल के। लेकिन अगर आपको खांसी है तो जो सिंपल पान का पत्ता होता है उसको भी चबा चबा करके आपको खाएंगे तो आपको काफी हद तक आराम मिलेगा। क्योंकि खांसी हो जाने से टीबी और बहुत सारी गंभीर समस्याएं लग जाती है, खास करके, और व्यक्ति के पूरे गले में, फेफड़ों में दर्द होने लगता है। कई लोगों के सूजन तक आने लगती है फेफड़ों में, सांस लेने में बहुत ज्यादा मुश्किल होती है। अगर आपको इस तरह की कोई समस्या है खांसी से रिलेटिव तो आपको बस एक ही बात का ध्यान रखना है कि इन सब चीजों को परहेज करना है और इन सब चीजों को आपको खाना है। मैंने जो इस वीडियो में बताया है, अगर आप उसके अकॉर्डिंग सब चीजें करेंगे तो आप देखेंगे कि खांसी थोड़ी सी होती ही बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगर आपके घर में बच्चे हैं तो भी आप ये सारे उपाय उनके साथ में अपना सकते हैं। और ये बात ध्यान रखिए कि बदलते मौसम में खांसी को ठीक करना मुश्किल होता है, इसीलिए आप अगर इन सब चीजों का ध्यान रखेंगे तो आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और जो गले में जो खराश हो जाती है उसके लिए आप सिर्फ हल्दी और नमक डाल करके गरारे किया कीजिए, जिसकी वजह से आपके गले में जो खराश है वो बिल्कुल ठीक हो सके। जैसे मैं खुद कंटिन्यू कर रही हूँ गरारे, जिसकी वजह से मुझे काफी आराम मिला है, मेरी आवाज में भी काफी सुधार हुआ है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। गरारे करने से अंदर जो गरम पानी का सेक लगता है और आपके हल्दी और नमक एंटीबायोटिक होते हैं जो आपको आराम पहुंचाते हैं। तो ये छोटी छोटी सी जानकारी आज मेरे पास थी, मैंने आप सबके साथ शेयर करी है कि अगर आपको खांसी हुई है तो इन सब चीजों का परहेज करना है। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू सो मच।